वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल। तो अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे होंगे? खुश होंगे, खुशहाल होंगे अपने अपने घर पे। आजकल तो इतनी बीमार है सिमार है चालू माँ, तो मेरा पूरा घर जाम हो गया है। किसको बुखार है, किसको सर्दी है, किसको खांसी है, किसके ना गले में ना नड़े के नीचे ना निवाला ना उतर रहा। इतना बुरा बुरा हो रहा है मेरे घर वालों को। तो बच्चे की भी ना सर्दी बुखार है। कल ना दवाखाने में से जाके लेके आज बच्चों को सबको अच्छा जरा जरा लग रहा। वो मैमन को डोज भी दे के लाए। कल उसकी मांडी इतनी दुखारी मांडी, वो बहन इतनी मांडी दुखा रही, उसको तकलीफ भी बहुत हो रही। हाँ, उसको फिर ना मैंने बर्फ़ के थैली थी ना दूध की, उसको सेकी, उसकी ज़रा पाव को नो चटकर उसको गोली दी। वो सिस्टर ने बोली थी गोली देना, फिर गोली विली दी मैंने। तो आज ज़रा ज़रा रो रही छो। फिर हसनैन का भी ज़रा बुखार भी था, अभी बुखार उतर गई गुड़िया का। तो गुड़िया मेरी छोटी बहन, आपको तो मालूम है, मेरे जो भी वीडियो देखता है उनको मालूम है। गुड़िया मेरी बहन, उसको भी ज़रा सा बुखार था। आज अम्मी ने लेके गई इसको हॉस्पिटल में। और आज संगमनेर को गए, पहले चलते चलते इसको हॉस्पिटल से बता लाऊंगा। ज़रा मोकली ज़रा साफ भी पड़ी है बच्चा मेरा, नहीं तो उसको पाव को डोज दे लेना। इतना परेशान, इतनी ज़्यादा रो रही है, इतनी ज़्यादा रो रही है, परेशान भी बहुत हो रही और डचक रही ज़्यादा। अरमान तो मोटरसाइकिल पे कहाँ गया? तो भैया देख दुकान पे कुरकुरे लेने कौन से ये बस कर सिर्फ गया था। पागल बिंडोक इंसान। बता कैसा है? ओ, एक मेहनती इंसान का पासबुक देखन दे ना, मुझे तो देखन दे। भाई ओ भाई, गौर से देखो इस चेहरे को, और गौर से देखो इस चेहरे को। अरे मैंने अकाउंट बराबर पैसे डाला अभी तो खाली 8 आना नहीं डाला इसमें। ले इसको जिला के रख अरमान, ले इसको जिला के रख। कल की वीडियो में बहुत फेमस हो गया। तो कल अच्छा वीडियो निकाले बोले आपका भाई। हाँ, फोन पे खेलू नो का, फोन पे खोलू नो को गलती से भी। अम्मी ऐसा बताएंगे, मैं ऐसा बताएंगे, भौकाल मचा देंगे, भौकाल मचा देंगे। कितनी क्लास में भाई आप? आपको नहीं पता? 10 में ना। चलो मेरा 10 का आ गया। चलो, माय हस्बैंड बीमार से मार। ये ना, ये फिर डालेंगे। चल बाबा, घास को जाने का मेरे को तो काम पड़ेला, काम का बहुत जान पे आ रहा। बच्चे देखे झूठा वैसा रखते, उठा के भी नहीं रखते जरा सा भी। रवा बनाई थी मैंने, इतना प्यार से बनाई थी रवा। अभी को रवे का एक न्यूवाला तक नहीं मिला नहीं खाने। पानी निकालने की मिंजा टेक्निक। ऐसे हम ऐसी तरह से पानी निकालते हैं। इनकी मजा देखो। हसन मुझे खाने देता है, देखेंगे। हसन जरा सा दे रहे। डालना और थैंक यू। हाँ, झाड़ू मारा। चलो, हाँ हाँ। घास काटने का मसला कुछ भी नहीं है। और यहाँ सबसे ज़्यादा ना घास पूरा नीचे गिर गया है। अरमान बोझा लेके गए जा रहा है।
घेतली रे का एक दी प्लेट में चलो ठंडा होगा ना अभी मेरा खाना छोड़ के गया ठंडा होगा बता न्यू आइटम ले बता क्या लाई श्रद्धा ओ इंटरनेशनल पॉकेट पॉकेट है इसमें क्या रखा है अच्छे ना ये अच्छे वे अच्छे ले मेरी तरफ से आपको गिफ्ट अच्छा नाम कमाओ बेटे अच्छा नाम कमा और दूसरा बेटा इधर क्या कर रहा है ओ भाई मौज कर दी उड़े इधर दे मम्मी तेरा नाम गया उड़े तेरा नाम गया सरों को के घर पर रह के तुम मोबाइल देख रहे अक्कल नहीं है तुझे बीमार है बीमार होगी तो सोना बीमार का मतलब समझ तक नहीं तू सोना पड़ता ना सोना पड़ता है हमारे बच्चे बीमार रह सोते नहीं मोबाइल देखते मोबाइल चल सरा जान दे मुख बाहर कौन दरवाजा जा आपके लिए अरे चल ना बाहर चल ना जा आ जा हाँ। काम की ना काच की पहली बार आना की आया ब्युटिफुल श्रद्धा माझ्याकडून तुला गिफ्ट हाँ सब गोष्टी को गिफ्ट कर चल मेरी तरफ से जा तुझे एक गुलाब का फूल दे दिया मैंने गौर से देखो ये हावड़े लड़की को ही ने मेरा गुलाब का फूल ले लिया